रोड रोलर तो आप लोग बहुत ही देखे होंगे, लेकिन क्या होगा जब इसी रोड रोलर को किल वाले बेड पर चलाएं। रोलर को किल वाले बेड पर चलाएं, इससे पहले इस पर ओडी कार को चलाया गया, लेकिन ओडी कार को कुछ भी नहीं हुआ। फिर तरबूज, उसके बाद खरबूज और कटहल को इस पर गिराया गया, जो कि इसमें पूरी तरह से धंस गए। तो अब बारी आती है रोड रोलर की। तो आइए देखते हैं क्या होता है। इस रोलर आ गया नेल बेड के ऊपर और ये देखो। ओ भाई साहब, ये क्या? मुझे लगा रोलर स्किल को एक ही बार में टेढ़ा कर देगा, लेकिन ये रोलर स्किल का कुछ भी नहीं उखाड़ पाया। तो दोस्तों, ऐसे ही कमाल की वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।